करना चाहूंगी पूरी टीम को। और अभी मैंने गाना सुना, मैंने अभी गाना सुना, हुक स्टेप भी देखा एंड इट्स लुकिंग रियली नाइस। बहुत ग्रूवी है, थोड़ा बहुत रैप भी है, वेरी मॉडर्न। एंड जैसे कि उन्होंने बताया कि उन्होंने एक दिन में पूरा गाना शूट कर लिया, सो कुडोज टू मुदस्सर। मुदस्सर इज अ वेरी गुड फ्रेंड एंड राज जी ने भी बहुत अमेजिंग काम किया है। तो आई वुड जस्ट लाइक टू कंग्रेचुलेट द एंटायर टीम एंड आई होप इट रियली रियली डज गुड नंबर। तो मैं बेसिकली साउथ फिल्म इंडस्ट्री से हूँ। लास्ट ईयर ही मेरी एक मलयालम फिल्म रिलीज़ हुई थी जिसका नाम था शणम। इट वाज एन हॉरर थ्रिलर फिल्म। उसके अलावा अभी एक नागेश कुकनूर सर के साथ एक प्रोजेक्ट शुरू होने वाला है, सीजन 3 शुरू होने वाला है सिटी ऑफ ड्रीम्स का। उसके अलावा देर आर 2-3 थिंग्स लाइंड अप। सो या बहुत एक्साइटेड हूँ, मेरा पहले पहले लॉन्च है इंडिया में, सो very excited. Such a wala pyar, go check it out, hope you guys love it. Sir, kya kuch naya dekhne ko milega sachcha wala pyar mein? You see some good dance moves by Mudassar Khan and good song. Neeti Mohan sang amazing. I sang hopefully good too, hope you guys love it. And, sir, aapki koi upcoming project hai? Yeah, I'm making a whole album with my producer V in London. So, have a whole album coming out soon. So, really excited about that. Fans? Oh, any fan is very appreciated. The look I was born with, you know. I was born with the face and the hair. Just kidding. But yeah, I know maybe people aren't used to the hair braiding, but my wife braids my hair every day. थैंक यू सो मच। अच्छा, प्रोड्यूसर के बारे में क्या कुछ बोलना चाहेंगे, किस तरह का ये? आई थिंक आई रियली विश वीरा आंटी वाज हियर टुडे। आई नो वी आर रियली मिसिंग हर, शी इज इन यूएस एंड आई नो शी वुड लव टू बी हियर। या शी इज रियली लाइक पुट इन ऑल हर हार्ड वर्क एंड शी इज मेड श्योर दैट यू नो दिस रिलीजेस एज सून एज पॉसिबल। And we really enjoyed shooting for this. Our rehearsals were a lot of fun. Yeah. I still remember we were there for like hours. Everyone was there. Jessica was there and Veera Aunty was there and all of us. Yeah. And we had a lot of fun rehearsing. And the whole team, I really, really want to thank Mudassar Khan and his entire team because they really like got this whole thing together in such a lovely manner and it's turned out to look amazing. It doesn't even look like a Bollywood project. It's looking like very Hollywoodish. So I think it's turned out really well. I think Nora, I love Nora. I just saw her Dirty Little Secret and I loved it. I think she's doing really well. And inspiration, I feel like
everyone's learning, you know, as you keep doing every project, you're learning. Now I have a couple of projects coming out, but I'm obviously not the best at it. I'm still learning, I'm growing as an actor. I saw that from my first project till this project, I've really grown as an actor. You know, and I have another one coming up with Meet Brothers. So in that, it's all about my acting. And I've seen that as an actor, you know, when I did O Meri Dil Ki Chain, my first project, and then Dil Pe Zakham, I've really grown as an actor and I've learned. And I really want to continue learning because you can never be an actor. You keep learning, you know. So that's something that... The alag baat is pe kya thi ki ye ek aisa international collab tha. Wahi apne aap mein ek difference hai. कि रॉड टू फाइव इस गाने में आ रहे थे, नीति मोहन थी साथ में, तो अभी तक रॉड टू फाइव का पहला गाना है इंडिया में, ये हम लोग साथ में मिलके कर रहे हैं, यही सबसे बड़ा डिफरेंस है कि अभी तक ये वॉइस किसी ने सुनी ही नहीं। सर आप दोनों से सवाल है, सच्चा वाला प्यार और झूठा वाला प्यार क्या होता है? सर ये तो हर कोई जानता है सर। झूठा वाला प्यार तो बिल्कुल वैसा होता है, तो सच्चा वाला प्यार से जिंदगी बनती है। दोनों को प्यार हुआ शादी में, दोनों को प्यार हो गया। सर गाने की तैयारी करना पड़ा आपको? हम लोगों ने बहुत रिहर्स किया साथ में, बहुत प्रैक्टिस की, क्योंकि वो एक डिफरेंट बीट का गाना था, बहुत प्रोडक्शन में टाइम दिया। देन फाइनली यशराज में डब हुआ गाना और रोड फाइव ने उसको बहुत अच्छे से गाया और जितना हमने सोचा था उससे अच्छा गाना निकल के आया। फिर वो नीति मोहन के पास गया, उनको भी इनका वॉइस बहुत अच्छा लगा और इनफैक्ट एक डिफरेंट टोन है, मैं इनके टोन का फ़ैन हूँ, तो वो टोन हमें मिला, बहुत बहुत मज़ा आया। सर प्रोड्यूसर तो हमारी मतलब आप कहेंगे स्वीट हार्ट है, इतनी प्यारी हैं वो कि हमें पूरी लिबर्टी दे रखी थी उन्होंने और कभी भी काम में इंटरफेरेंस नहीं किया उन्होंने और बहुत अच्छे से हम सबको संभाला। एक प्रोड्यूसर का काम ये होता है कि अपनी टीम को बहुत प्यार से रखना, थोड़ी बहुत अगर प्रॉब्लम्स भी आ रही तो उसको भी मैनेज करते हुए निकल जाना, तो वो उन्होंने बहुत बखूबी निभाया। एक गाना करते हैं अच्छा वाला और मैंने बोला सच्चा वाला ही करते हैं फिर। तो फाइनली हमने उसको शूट किया बॉम्बे में और बहुत ही अच्छा बन के आया है और आज रिलीज़ है और आई एम वेरी हैप्पी कि मैं और मेरी टीम ने बहुत अच्छा इसको हमने नो अच्छी तरीके से प्लान करके एक स्टोरी भी रखी, एक अच्छा सा डांस परफॉर्मेंसेस भी रखा उसके अंदर डांसर्स के साथ में और एक उस तरह से हमने उसको बॉम्बे में शूट किया फिल्म सिटी में एंड फाइनली आज रिलीज़ हो रहा है। सोफिया वेरी हैप्पी। सच्चा वाला प्यार अच्छा वाला ही तो सच्चा वाला होता है, उसी की तो तलाश में हम सब हैं। नहीं मैं रियलिटी शो फिलहाल तो मैंने थोड़ा ब्रेक लेके नहीं, मैं तो वैसे काफ़ी टाइम बहुत मैंने 5-6 साल रियलिटी शो किया मैंने, अभी थोड़ा फिल्मों पे ध्यान दे रहा हूँ, गानों पे ध्यान दे रहा हूँ जो कि मेरा पैशन वही है, तो मैं हमेशा सॉन्ग्स और म्यूज़िक वीडियोज़ एंड फिल्म सॉन्ग्स उसी पे ही कोरियोग्राफी का मेरा, मेरे को कोरियोग्राफर ही बनना है, मैं रियलिटी शो तो कभी भी कर सकते हैं। Very firstly, I want to say congratulations to Kashika. She is very hardworking and a beautiful artist also. So, गाना तो पता नहीं मैंने देखा नहीं क्योंकि मैं क्या बोलूँ, ओके गाना का अभी तो लॉन्च है, बट आई से ऑल द बेस्ट टू कशिका कि जो भी करो अच्छे से करना आगे भी, और फिलहाल तो मैं ऑल द बेस्ट बोल सकती हूँ। मेरे लिए डिफिकल्ट मतलब ईशान के लिए आई डोंट थिंक सो कि कोई भी डांसर फॉर मी इट्स डिफिकल्ट, बट यस बहुत ही अच्छे से कोरियोग्राफ किया है मुदस्सर सर ने एंड उनकी कोरियोग्राफी है सॉन्ग के अंदर, तो ऑफ कोर्स सॉन्ग का जो पिक्चराइजेशन है इट्स फैब एंड मुझे कशिका पहले ही बहुत सारे स्टेप्स ऑलरेडी बता चुकी है, सो फॉर मी इट्स नॉट दैट डिफिकल्ट। बिल्कुल, आई होप सारे लिसनर्स गाने को इंजॉय करेंगे, सबने बहुत मेहनत की है इस गाने में और नीति मोहन और राड 25 राहुल उन्होंने बहुत ही अच्छा इसे गाया है, अपना बेस्ट दिया है, सो आई होप पीपल विल इंजॉय दिस और आई होप कि ये गाना भी एक हिट नंबर के रूप में आएगा।